ये प्रोटेस्ट क्या होगा? वो जो है शो ऑफ हैंड से पास हो गया तो उसे क्या आप करेंगे? उनके शोर करने से क्या होगा? वो शोर करें, दे हैव अ राइट, करें शोर, उसमें क्या है? नहीं, मुझे लगता है कि अभी देयर इज स्टिल सम स्पेस कि देखिए जो 5 अगस्त को हुआ वो तो जम्मू कश्मीर के लोगों के जो है अगेंस्ट द विल ऑफ द पीपल। और जहाँ तक इस असेंबली का सवाल है, हालांकि ये यूटी है, स्टेट नहीं है, ये डिसएम्पावर्ड है, लेकिन इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ 2019 this is the most powerful and relevant institution which will either morally, politically accept 2019 5 August or reject it. And I think today the ball has been set rolling to reject it. तो एलओपी की तरफ से बताया गया कि ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी इसको। देखो, आप मेरी बात सुनो, हर एक को अपना हक है। ये बिल ऑफ ये असेंबली नहीं है, ये जम्मू कश्मीर के लोगों का मेजोरिटेरियन व्यू पॉइंट है जो सामने आया हुआ है। तो उसमें क्या है, हर एक को अपना हक बनता है। ये प्रोटेस्ट क्या होगा? वो जो है शो ऑफ हैंड से पास हो गया तो उसे क्या आप करेंगे? उनके शोर करने से क्या होगा? वो शोर करें, दे हैव अ राइट, करें शोर, उसमें क्या है? नहीं, मुझे लगता है कि अभी देयर इज स्टिल सम स्पेस कि देखिए जो 5 अगस्त को हुआ वो तो जम्मू कश्मीर के लोगों के जो है अगेंस्ट द विल ऑफ द पीपल। और जहाँ तक इस असेंबली का सवाल है, हालांकि ये यूटी है, स्टेट नहीं है, ये डिसएम्पावर्ड है, लेकिन इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ 2019 this is the most powerful and relevant institution which will either morally, politically accept 2019 5 August or reject it. And I think today the ball has been set rolling to reject it. तो एलओपी की तरफ से बताया गया कि ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी इसको। देखो, आप मेरी बात सुनो, हर एक को अपना हक है। ये बिल ऑफ ये असेंबली नहीं है, ये जम्मू कश्मीर के लोगों का मेजोरिटेरियन व्यू पॉइंट है जो सामने आया हुआ है। तो उसमें क्या है, हर एक को अपना हक बनता है। ये प्रोटेस्ट क्या होगा? वो जो है शो ऑफ हैंड से पास हो गया तो उसे क्या आप करेंगे? उनके शोर करने से क्या होगा? वो शोर करें, दे हैव अ राइट, करें शोर, उसमें क्या है? नहीं, मुझे लगता है कि अभी देयर इज स्टिल सम स्पेस कि देखिए जो 5 अगस्त को हुआ वो तो जम्मू कश्मीर के लोगों के जो है अगेंस्ट द विल ऑफ द पीपल। और जहाँ तक इस असेंबली का सवाल है, हालांकि ये यूटी है, स्टेट नहीं है, ये डिसएम्पावर्ड है, लेकिन इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ 2019 this is the most powerful and relevant institution which will either morally, politically accept 2019 5 August or reject it. And I think today the ball has been set rolling to reject it. तो एलओपी की तरफ से बताया गया कि ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी इसको। देखो, आप मेरी बात सुनो, हर एक को अपना हक है। ये बिल ऑफ ये असेंबली नहीं है, ये जम्मू कश्मीर के लोगों का मेजोरिटेरियन व्यू पॉइंट है जो सामने आया हुआ है। तो उसमें क्या है, हर एक को अपना हक बनता है।